My question is not related to the session, but as the session hasn't started, may I ask? Yes, you can ask. Dee, basically, I'm selected in the Google Scholarship Program of Dee. So Okay. they are like training us for the Google Step right now. Okay. We have been advised to start with DSA, but Okay. I'm totally unaware like how to go through like because we have time only till December. Google Step Okay. come in December or Jan. So I don't know how to strategize my preparation in these months so that I can perform well there. But the time is limited, main thing is that. You are completely new to DSA, or you have some experience, like you have solved some problems? Basic DSA I have done stack queues and arrays, the basic DSA I am familiar with, and I was also into CP, but not the high end ones or the higher level DSA. You can start with each topic one by one and give specific time to each topic, and लीट कोड पर भी मतलब क्वेश्चंस के टैग्स के साथ सर्च करके उनके क्वेश्चंस ट्राई करो. ओके दी. And if the Google step is in like December, as I said, so या सबका क्या टारगेट रखना चाहिए कि मेरा डीएसए यहाँ तक एक सही पोजीशन पे आ जाना चाहिए, या वी कैन जस्ट गो ऑन कीप प्रैक्टिसिंग एंड दैट वुड बी फाइन. प्रैक्टिस से ही होगा. देखो, और प्रैक्टिस से ही होगा. और मतलब जो ये इसका है वो मतलब प्रैक्टिस तो देखो करनी ही पड़ेगी रोज के अराउंड 10 क्वेश्चंस मिनिमम. ओके हाँ, ठीक और ऐसा नहीं करना कि एक ही टॉपिक लाइक एरेज लिया तो एरेज पे लगे पड़े हो, सारे के सारे लीट कोड करने हैं, सारे के सारे जीएफजी के करने हैं. ऐसा नहीं करना. मतलब अगर कुछ क्वेश्चंस करने के बाद कॉन्फिडेंस आ रहा है कि मेरे को ये टॉपिक आ गया है तो अगले टॉपिक पे मूव कर जाना. ओके ओके गुड. वी शुड नॉट लाइक बी इंटैंगल इन द नंबर ऑफ क्वेश्चंस. या मतलब बहुत ज्यादा भी नहीं, मतलब ऐसा नहीं करना है कि एक टॉपिक से मूव ही नहीं कर रहे हो तुम तो मतलब सारे क्वेश्चन तो एरेज के नहीं आने वाले ना. ऑब्वियसली एक क्वेश्चन नहीं आएगा एरे का ज्यादा से ज्यादा, या दूसरे क्वेश्चन में कोई और कॉन्सेप्ट लग रहा होगा, या स्टैक क्यूज का या ट्रीज का. मतलब मे बी एरेज का भी लग रहा हो, बट उसका जो मेन कॉन्सेप्ट होगा वो तो ट्रीज या स्टैक क्यूज से रिलेटेड होगा. ओके दी कूल. थैंक हाँ ओके. यू दी. एक बार अक्षय भी आ गया, अब उसको एक बार कोर्स बना दो. बना दिया. कूल. बस 2 से 3 मिनट और वेट करते हैं, देन वी कैन स्टार्ट.
So hello everyone, I am Amir Bhardwaj and I welcome you to the second session of our DSA SIG. Malika Kalra will be the speaker on the topic of arrays. Hope you enjoy it. Now I will hand it over to Malika. Malika, you can start now. Yeah, hello everyone. So today we are starting with arrays. We are going to solve all these questions, and we will, if we are not able to solve because we have limited time, so we will try to solve as many questions as we can. So let's start. The first question that I want to start with is this question. I know this is a question of sorting, but still we can solve this because this question does not require any sort of prerequisites. Like, it requires only the knowledge of arrays and little bit vectors. Okay, so for every question I would give you 2 minutes to think upon it, and after that I will discuss the approach to the question. Okay, so see, in this question, we are given an array nums with n color, n objects. See, you have n objects, that means you have an array of size n, in which the colors are red, white, or blue. Okay. I'm explaining the question, then I will give you 2 minutes to think the approach to it. Okay. Then after that, I will discuss the approach. So, given an array nums with n objects colored red, white, or blue, you want to sort them in place. That means you do not have to create a new array, and so that the objects of the same color are adjacent with the colors in the order of red, white, and blue. Red is 0 represents red, 1 represents white, and 2 represents blue. That means you want that first 0 will come, then all 1s will come, and then all 2s will come. So that means that you have to sort this array nums that contains only 3 numbers, 0, 1, and 2. Okay, so it's 7:34 and I will start at 7:36. Okay. So I'm starting with the approach. Okay, so first approach you can think is apply the inbuilt sort function, but in the question it is already mentioned that kya sort function ko use nahi karoge, to hame aur koi approach sochni padegi. Ab hame question mein diya hua hai ki sirf 3 hi numbers hain is array ke andar. 3 hi numbers hain, matlab 0, 1 aur 2, 2 ke alawa aur koi number nahi hoga. तो हम 3 वेरिएबल्स तो बना ही सकते हैं, हम कांस्टेंट स्पेस तो यूज कर ही सकते हैं. तो हम C0, C1 और C2 3 वेरिएबल्स बना लेंगे. C0 के अंदर होगा काउंट ऑफ 0. काउंट ऑफ 0 मतलब हम पूरे एरे पे ट्रैवर्स करेंगे, और 0 का जब भी 0 दिखेगा तो इसको इस वेरिएबल के अंदर, जिसके अंदर इनिशियली 0 पड़ा होगा, इसको इंक्रीमेंट कर देंगे और फाइनल वैल्यू इसकी हो जाएगी 2. C1 के अंदर हम लोग 1 का काउंट रखेंगे, इवन तभी वेरिएबल्स के नाम भी ऐसे रखे हैं, C stands for count and then 1, the number whose count we are counting.
ओके तो तीनों के अंदर इनिशियली जीरो होगा, देन वन के अंदर आ जाएगा टू, एंड देन इसके अंदर भी आ जाएगा टू. ओके सो उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, पहले जितने सी जीरो की वैल्यू होगी उतने नंबर उतने जीरोस डाल देंगे एरे के अंदर. आफ्टर दैट सी वन की जो वैल्यू होगी उतने वंस डाल देंगे एरे के अंदर. आफ्टर दैट सी टू की जो वैल्यू होगी उतने टूज डाल देंगे. ठीक है, तो ये तो हो गई बहुत ही ट्रिवियल अप्रोच. लेकिन मैंने इस क्वेश्चन को इसलिए नहीं डाला बिकॉज मैं कुछ और कोई एक अप्रोच और भी बताना चाहती थी जो बहुत अच्छी अप्रोच है इसी क्वेश्चन को करने की, वो भी ऑफ एंड. इसमें भी हम एक ही बार एरे को ट्रवर्स कर रहे हैं, आफ्टर दैट हम एरेस के अंदर एलिमेंट्स डाल रहे हैं. तो ये वाली अप्रोच भी ऑफ एन है. उसके बाद जो मैं आपको अप्रोच बताऊंगी वो भी ऑफ एन होगी, बट स्टिल वो वाली अप्रोच ज्यादा अच्छी है इससे. तो सबसे पहले हम लोग इस वाली अप्रोच को एक बार ट्राई करके देख लेते हैं, आफ्टर दैट वी विल गो विद दैट अप्रोच. तो एक बार ट्राई करते हैं. ओके सबसे पहले मैं एन ले लेती हूँ, एक वेरिएबल ले लेती हूँ एन, जिसके अंदर होगा नम्स डॉट साइज. नम्स डॉट साइज ओके. देन आफ्टर दैट फोर इंट आई इक्वल टू जीरो आई लेस देन नम्स डॉट, जस्ट अ सेकेंड, नम्स डॉट साइज आई प्लस प्लस. ओके नाउ आई विल क्रिएट थ्री वेरिएबल्स आउटसाइड द फोर लूप, इंट सी जीरो इक्वल टू जीरो. जस्ट अ सेकेंड. सी जीरो इक्वल टू जीरो, दैट मीन्स काउंट ऑफ जीरो इज इनिशियली जीरो, काउंट ऑफ वन इक्वल टू जीरो एंड काउंट ऑफ टू इक्वल टू जीरो. आफ्टर दैट वेन एवर आई विल इनकाउंटर इफ नम्स ऑफ आई इक्वल टू जीरो, सी जीरो प्लस प्लस, सी जीरो प्लस प्लस. आई कैन राइट द स्टेटमेंट एज अनदर इन वन मोर फॉर्म, दैट इज सी वन प्लस इक्वल टू नम्स ऑफ आई इक्वल टू वन. ये स्टेटमेंट समझ में आई सबको कि जैसे ही नम्स ऑफ आई जब वन होगा तो ये ट्रू रिटर्न करेगा और वो इसके अंदर ऐड कर देगा वन. सिमिलरली मैं इस स्टेटमेंट को भी हटा करके इसी तरह से लिख सकती हूँ, सी जीरो प्लस इक्वल टू नम्स ऑफ आई इक्वल टू जीरो. एंड आफ्टर दैट, मीनिंग ऑफ दिस स्टेटमेंट अगेन. या जस्ट अ मिनट के, लेट मी सी जीरो सेवन सी टू कंप्लीट कर लेते हैं एक सेकेंड. ओके ओके देखो हमें क्या करना है कि सी जीरो के अंदर जीरो है, सी वन के अंदर भी जीरो है और सी टू के अंदर भी जीरो है इनिशियली. अब नम्स ऑफ आई जब जीरो होगा तो ये ट्रू रिटर्न करेगा, बाकी दोनों फॉल्स, मतलब इसी के अंदर सिर्फ ऐड होगा और इन दोनों के अंदर कुछ भी ऐड नहीं होगा. आफ्टर दैट जब नम्स ऑफ आई वन होगा तो ये वाला फंक्शन सिर्फ ट्रू रिटर्न करेगा, मतलब ये ट्रू रिटर्न करेगा तो इसके अंदर सी वन के अंदर वन ऐड हो जाएगा. तो बेसिकली मैंने ये कर दिया कि अगर नम्स ऑफ आई वन है तो वो, मतलब अगर नम्स ऑफ आई की जो भी वैल्यू होगी ना उसी के अंदर वन ऐड होगा, बाकी के अंदर जीरो जीरो ऐड हो जाएगा. बाकी इसको मैंने जैसे पहले लिखा था, इफ नम्स ऑफ आई इक्वल टू जीरो देन सी जीरो प्लस प्लस, एल्स इफ नम्स ऑफ आई इक्वल टू वन देन सी वन प्लस प्लस, ऐसे भी कर सकते हैं. बट अगर हमें थोड़ा क्लीन कोड लिखना होता है ना तो फिर हम इस तरीके से करेंगे. ठीक है, नाउ अब सी वन सी जीरो सी वन सी टू के अंदर हमारे वेरिएबल्स में काउंट ऑफ जीरो काउंट ऑफ वन काउंट ऑफ टू आ चुके हैं. तो मैं एक वेरिएबल बनाती हूँ इंट के इक्वल टू जीरो. ओके तो अब मैं क्या करूंगी के अंदर, अब मैं क्या करूंगी के को यूज करूंगी आइट्रेट ओवर द एरे टू आइट्रेट ओवर द एरे. एंड आफ्टर दैट मैं क्या करूंगी कि जो कि सबसे पहले सी जीरो सी वन सी टू को डालती जाऊंगी, लाइक वाइल सी जीरो इज ग्रेटर देन जीरो नम्स ऑफ के प्लस प्लस इक्वल टू सी जीरो इक्वल टू जीरो को. सॉरी जस्ट अ सेकेंड. आफ्टर दैट वाइल सी वन इज ग्रेटर देन जीरो नम्स ऑफ के प्लस प्लस इक्वल टू वन. आफ्टर दैट वाइल सी वन
C2 is greater than 0, nums of k plus plus equal to 2. ये चीज समझ में आ रही है सबको? किसी को डाउट है तो कोई अभी पूछ सकता है कि मैंने यहाँ पे k प्लस प्लस क्यों किया, तो मतलब सबसे पहले k की वैल्यू यूज होगी, देन k की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी, ठीक है? तो मतलब हर एक जगह पर मेरे को यही करना है, मैं स्टेटमेंट को ऐसे भी कर सकती थी कि नम्स ऑफ k इक्वल टू 0 देन k प्लस प्लस, तो बार बार लिखना पड़ता k प्लस प्लस, मैंने इसको एक ही यहीं पे कर दिया, सबसे पहले k की वैल्यू यूज करो देन इंक्रीमेंट कर दो, फिर उस वैल्यू जो नई वैल्यू है उसको यूज करो देन इंक्रीमेंट कर दो, तो ये ऐसे हो जाएगा। अब मैं इसको एक बार रन करके देख लेती हूँ। जस्ट अ सेकेंड, इट इज गिविंग मी एरर इन 10 इक्वल टू नंबर्स ऑफ साइज। यहाँ पर मैं सिर्फ n भी लिख सकती हूँ। C0 प्लस इक्वल टू नंबर्स ऑफ i इक्वल टू 0 नंबर्स ऑफ i। While C0 is greater than 0, okay, I forgot to decrement the C0 because it will go into infinite loop. C0 minus minus, then here it will be C1 minus minus, then here it will be C2 minus minus. Okay. See, it is giving correct answer. Now let us submit it. इट इज रन टाइम अभी आ रहा है 4 मिलीसेकंड्स। अब हम इसी क्वेश्चन को दूसरी अप्रोच से ट्राई करते हैं। सबसे पहले मैं उसका ड्राई रन बता देती हूँ कि ड्राई रन क्या होगा, ड्राई रन क्या होगा, और उसके बाद मैं बताऊंगी, और उसके बाद फिर मैं उसका कोड भी करके दिखा दूंगी। ओके, तो एक बार करके देखते हैं। सबसे पहले हमारा जो एरे है वो है 2 0 2 1 1 0, ठीक है? तो हमें ऐसा चाहिए, स्टार्टिंग में कुछ जीरोस चाहिए, जितने जीरोस इस एरे में प्रेजेंट हैं, देन हमको 2 चाहिए, देन हमको 1 चाहिए, देन हमको एंड में 2 चाहिए, बीच में कुछ 1 चाहिए, जितने 1s और 2s और 0s इस एरे में प्रेजेंट है उतने। तो मैं क्या करती हूँ, एक आई वेरिएबल लेती हूँ जिसको मैं यूज करूंगी टू इटरेट ओवर द एरे, देन मैं एक जे वेरिएबल दूंगी एंड मैं एक के वेरिएबल दूंगी, ठीक है? तो जे वेरिएबल बताएगा कि किस इंडेक्स पर मेरे को इंसर्ट करना है जीरो, मतलब जे की वैल्यू इनिशियली होगी जीरो, क्योंकि इनिशियली तो हमें सबसे पहले जीरो पर इंसर्ट करना होगा, और के की वैल्यू इनिशियली होगी एन माइनस वन, वेयर एन इज द साइज ऑफ द एरे, ठीक है? तो के इक्वल टू एन माइनस वन। तो अब मैं ऊपर की तरफ से शो कर देती हूँ कि जे इसको पॉइंट कर रहा होगा और के इसको पॉइंट कर रहा होगा, तो मतलब के बता रहा है कि किस पोजिशन पर हमको 2 डालना है, 0 बता रहा है किस पोजीशन हमको 0 डालना है, बची हुई जो पोजीशन होंगे वहां पर हम 1 डाल देंगे, ठीक है? तो एक बार लूप स्टार्ट करते हैं। आई का लूप चलेगा यहाँ से लेकर के, मतलब आई का लूप चलेगा के तक, क्योंकि के के आगे तो सारे 2 ही होंगे, मतलब ये चीज अभी समझ नहीं आ रही होगी बट आगे समझने की कोशिश करते हैं इसको, कि देखो आई की जो वैल्यू है, आई मतलब नम्स ऑफ आई पर जो वैल्यू है वो है 2, तो 2 तो हमको ना इससे स्वैप कर देते हैं। अब देखो तो इसको मैं इससे स्वैप कर दूंगी, तो मेरा एरे बन जाएगा 0 0 2 1 1 2, मैंने इसको इससे स्वैप कर दिया। अब जो एलिमेंट आएगा वो तो आगे का एलिमेंट आया होगा जिसको मैंने अभी तक ट्रवर्स ही नहीं किया है। अगर मैंने एक ऐसा एलिमेंट पे आ गई हूँ जिसको मेरे को ट्रवर्स ही नहीं किया, तो मैं आई को आगे मूव क्यों करूंगी, मैं तो उसी पर रहूंगी ना अभी भी, तो फिर मैं इसी पर इसी को चेक करूंगी। ये 0 है तो मैं इसको स्वैप कर दूंगी, मतलब पहले मैंने स्वैप किया था नम्स ऑफ आई को नम्स ऑफ के से, देन मैं के को माइनस माइनस कर दूंगी, क्योंकि अब पिछली पोजीशन पर, मतलब उससे पिछली पोजीशन पर मुझको इंसर्ट करना है, बट मैं आई को प्लस प्लस नहीं करूंगी बिकॉज मेरे पास एक ऐसा एलिमेंट आई पोजीशन पर आ गया है जिसको मैंने अभी तक ट्रवर्स नहीं किया है, ठीक है? अब मेरे पास आया है नम्स ऑफ आई में 0, मतलब ये तो वो केस था जब मेरा नम्स ऑफ आई इक्वल टू 2 था, ठीक है? अब मेरा आया है नम्स ऑफ आई, अब मेरा आया है नम्स ऑफ आई इक्वल टू 1, नहीं सॉरी 0
जीरो आया, ये एलिमेंट जीरो है ना, तो इसको मैं स्वैप करूंगी नम्स ऑफ आई को नम्स ऑफ जे से, क्योंकि जे वो पोजीशन बता रहा है कि मेरे को किस, नम्स ऑफ जे वो पोजीशन बता रहा है कि किस पोजीशन पर मुझको इंसर्ट करना है, और ये याद रखना जे ना हमेशा लेस देन रहेगा आई के या इक्वल टू रहेगा, तो मैं इसमें जे को प्लस प्लस कर दूंगी और मैं आई को भी प्लस प्लस कर दूंगी। ठीक है, अब आगे चलते हैं, जैसे आई को प्लस प्लस करने का भी आगे समझ में आ जाएगा कि देखो अगला एलिमेंट भी आया जीरो, तो और जे भी मेरा यहाँ पर आ चुका था, तो जे और आई को फिर से स्वैप कर दिया, मतलब सेम ही पोजीशन पर स्वैपिंग हो रही है, मतलब कुछ हो ही नहीं रहा एक्चुअली में। अगला एलिमेंट आया मेरा वन और के था मेरा यहाँ पर कुछ, के था मेरा यहाँ पर कुछ, तो अब मेरा आया टू एलिमेंट, तो टू को मैं इस नम्स ऑफ के के वाली पोजीशन से स्वैप कर दूंगी, के वाली पोजीशन पर जो एलिमेंट है उससे, तो मेरा एरे है वो बन जाएगा जीरो जीरो वन वन टू टू। ठीक है, तो ये बन गया, अब मेरा एरे सॉर्ट हो चुका है, लेकिन इसको देखते हैं अभी कि अभी मैं आई हूँ इस वाले इंडेक्स पर, तो वन इस वाले इंडेक्स पर तो वन आ गया था, तो मैंने इसको आगे मूव कर गई, इस वाले इंडेक्स पर आई, इस वाले इंडेक्स पर भी वन है तो मैं कुछ नहीं करूंगी, इस वाले इंडेक्स पर आई टू था, और के जो है ना, सॉरी एक हम जो लूप है ना वो चलाएंगे के तक, क्योंकि के आगे तो सारे टूज ही होंगे, तो हम के तक ही चलाएंगे, और के भी यहीं पर था क्योंकि लास्ट एलिमेंट हमने इंसर्ट किया है, तो के माइनस माइनस भी किया होगा तो ये यहाँ पर आ जाएगा, तो ये हो गया हमारा। अब इसको एक बार कोड भी करके देख लेते हैं। ठीक है, किसी को कोई डाउट है इस अप्रोच में तो एक बार पूछ सकते हो। जी आपने आई को कैसे यूज करा है, जे और के तो क्लियर हो गया, व्हाट अबाउट आई, बीच में जो आप कह रहे थे वो सेंट कहां पे होगा बिगनिंग में आई? आई इज यूज टू ट्रेवर्स ओवर द एरे, जे मतलब आई तो हम एरे हर एक एलिमेंट पर जाने के लिए हम आई का यूज करेंगे, तो वो जे तो हम के को भी कर रहे हैं। नहीं, जे हमको ये बता रहा है कि कौन सी पोजीशन के बाद हमको इंसर्ट, कौन सी पोजीशन पर हमको जीरो डालना है। ओके अच्छा, मतलब कि आई मतलब जे एंड के बस ये पर्टिकुलरली चेक करेंगे फॉर जीरो एंड टू, और जो बीच के बाकी बच जाएंगे एलिमेंट्स जो कि वन है उनको ट्रेवर्स कराने के लिए आई यूज होगा। हाँ, मतलब पूरे एरे को, मतलब आई जनरल वेरिएबल है जो पूरे एरे पे ट्रेवर्स होगा जिसका लूप लगेगा। ओके ठीक है। किसने कर दिया? मेबी गलती से हो गया होगा किसी से। ओके देखो, अब हम नम्स ऑफ आई और नम्स ऑफ जे को स्वैप कर देंगे और जे अगले इंडेक्स में मूव कर जाएगा सच दैट वहां पर अब जीरो आ सके, तो ये हो गया। अब अगर नम्स ऑफ आई अगर हमारा टू है
अगर नम्स ऑफ आई हमारा टू के इक्वल है तो हमको उसे kth पोजीशन पे डालना है, तो हम कर देंगे स्वैप नम्स ऑफ आई कॉमा नम्स ऑफ के माइनस माइनस, ठीक है। तो नम्स ऑफ के मतलब k की वैल्यू यूज होगी यहाँ पर, देन डिक्रीमेंट हो जाएगी, तो नम्स ऑफ k पहले यूज होगा, नम्स ऑफ k और नम्स ऑफ आई स्वैप हो जाएंगे, आफ्टर दैट k विल बी डिक्रीमेंटेड, ओके। एंड यहाँ पर हम लोग आई प्लस प्लस नहीं करेंगे, तो ये लूप यहीं तक चलेगा, int i equal to 0, j equal to 0, and then k equal to n minus 1, हाँ, और यहाँ पर हाँ, क्योंकि जो आगे वाला एलिमेंट होगा वो जब यहाँ ith इंडेक्स पर आ जाएगा और वो अनट्रवर्स्ड होगा, अनट्रवर्स्ड होगा इसका मतलब ये है कि हमें अभी आई को इंक्रीमेंट नहीं करना है, हमें उसे दोबारा से चेक करना है, ठीक है। एक बार मैं इसको रन करके देख लेती हूँ, जस्ट अ मिनट, आई मुझे लग रहा है मैंने फिर से कुछ मिस कर दिया। आई अगर जीरो है, ठीक है, और अगर नम्स ऑफ आई वन आ गया तो हमने कुछ किया ही नहीं है बेसिकली, तो हमें कुछ नहीं करना, आगे बढ़ जाना है। जस्ट अ सेकंड, लेट मी रन इट, या टू जीरो वन इज द इनपुट एंड वी आर गेटिंग द आउटपुट एज 102 इंस्टेड ऑफ 012, expected 012 and okay. So what we can do is, देखो जब हमारा नम्स ऑफ आई जीरो होगा तो हमारा जो आउटपुट है वो जे के साथ स्वैप हो जाना चाहिए एंड देन जे प्लस प्लस, और अगले आई पे मूव कर गए हम लोग। इस क्वेश्चन को अब हमें मतलब एक बार ड्राई रन करना पड़ेगा इस क्वेश्चन का कि एक्चुअली इसमें हो क्या रहा है। तो मैंने इस कोड का स्नैपशॉट ले लिया है, अब फटाफट से नेक्स्ट पेज पर जाते हैं, इस कोड को जस्ट अ सेकंड, इस कोड को कॉपी करते हैं और एक बार उस पर चला के देख लेते हैं। हमारा जो इनपुट था वो था 201, ओके। तो सबसे पहले चलाते हैं, ये इनपुट था हमारा, तो आई था जीरो, आई जब तक लेस देन के है तब तक हमारा लूप चलेगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अगर नम्स ऑफ आई टू है हमारा तो हम क्या करेंगे, नम्स ऑफ आई को स्वैप कर देंगे इससे नम्स ऑफ के, और के इसको पॉइंट कर जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाएगा 102। अब ये जो जीरो है ये तो हमारा अनट्रवर्स रह गया, तो एक बार अगर मैं इसके अंदर कंडीशन डाल दूं, आई लेस देन इक्वल टू के, अब एक बार चला कर देखते हैं। तो ऐसे ना हमको डीबग करना भी कोड को सीखना पड़ेगा, बिकॉज हम हर बार किसी न किसी पर डिपेंडेंट नहीं रह सकते हैं कि कोई हमारे कोड को डीबग करके दे और कुछ, तो इससे हमको सीखना पड़ेगा। तो ये क्वेश्चन हो गया सॉल्व, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दैट वी आर गोइंग टू सॉल्व इज लीडर्स इन एन एरे, तो इस क्वेश्चन को मैं एक सेकंड खोलती हूँ। सी आई एम गिविंग यू 2 मिनट्स टू रीड द क्वेश्चन एंड इन दोज 2 मिनट्स आई एम ऑल्सो एक्सप्लेनिंग द क्वेश्चन, ओके। सो यू आर गिवन एन एरे ऑफ पॉजिटिव इंटीजर, you need to find all the leaders on the array, and an element of an array is a leader, an element of array is a leader if it is greater than or equal to its right side. That means that if it see let's take this example, see
first of all, rightmost element is always a leader. After that, 5 is also a leader. Then after that, but you have after that 5 से बड़ा हम ढूंढेंगे तो हमको मिलेगा 17. 17 भी बड़ा है तो 17, 5 और 2 आर द लीडर्स बिकॉज 17 के राइट में जितने भी एलिमेंट्स हैं उन सबसे 17 बड़ा है. सिमिलरली 5 के राइट में जितने भी एलिमेंट्स हैं तो वो उन सबसे बड़ा है. और सिमिलरली 2 के राइट में कोई एलिमेंट ही नहीं तो 2 सबसे बड़ा ही है उनके, मतलब राइट मोस्ट में कोई एलिमेंट ही नहीं है जिनसे हम कंपेयर करें तो 2 भी आंसर में आ जाएगा. ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन की अप्रोच डिस्कस करते हैं कि मैं क्या करूंगी. मैं सबसे पहले एक वेक्टर बनाती हूँ जिसका मैं नाम रख देती हूँ आंसर. ओके, अब मैं क्या करूंगी, फॉर आई इक्वल टू एन माइनस वन आई ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो आई माइनस माइनस, मतलब यस vectors I have explained a lot in the last class. Like vectors are dynamic arrays that grows exponentially in size. And after that, if we know the, देखो जैसे इस question के में हमको vector का size नहीं पता है कि कितना होने वाला, वो तो क्वेश्चन के इनपुट पर डिपेंड होता है ना, मतलब एलिमेंट किस ऑर्डर में दिए हुए हैं वो तो उस पर डिपेंड होता है. Okay. कि जो एरे के अंदर इनपुट में कितने एलिमेंट्स होंगे, तो इस केस में हमें जैसे ही कोई एलिमेंट मिलेगा डालने के लिए तो हम इसका आंसर का पुश बैक फंक्शन यूज करेंगे, आंसर डॉट पुश अंडरस्कोर बैक एंड देन वैल्यू दैट वी वांट टू इंसर्ट. लाइक सिंटैक्स ये रहेगा, स्कोर बैक एंड देन सपोज आई वांट टू इंसर्ट 2 तो ये आ जाएगा. लेट मी कमेंट दिस. एंड एक सिंटैक्स और मैंने लास्ट क्लास में बहुत डिटेल में बहुत सारे बताए थे कि सॉर्ट कैसे करते हैं वेक्टर को, एंड आफ्टर दैट बहुत सारी चीज़ें बताई थी. तो एक चीज़ मैंने ये भी बताई थी कि हमें अगर कि वेक्टर्स डायनेमिक कैसे होते हैं, हम वी डॉट कैपेसिटी फंक्शन का यूज़ करके देख सकते हैं. अभी इसमें ये इंपॉर्टेंट रहेगा कि हमको वेक्टर का साइज नहीं पता है इस क्वेश्चन के अंदर, तो हम लोग एक काम कर सकते हैं कि हम ये यूज़ करेंगे. अगर हमको पहले से पता होता कि हमको एन साइज का ही एरे चाहिए है तो हम नॉर्मल एरे की तरह उसको यूज कर सकते थे, लाइक ब्रैकेट में n कॉमा 0. इससे क्या होता है, n साइज का वेक्टर बन जाता है और 0 डिफॉल्ट वैल्यू सारे एलिमेंट्स को इनिशियली असाइन हो जाती है. तो हम एरर ऑफ i, आंसर ऑफ i भी यूज कर सकते हैं यहाँ पर. तो अभी तक अगर मैं इसको हटा देती हूँ तो अभी तक तो आंसर को कोई मेमोरी एलोकेट ही, मतलब मेमोरी एलोकेट हुई नहीं है बिकॉज अभी तक हमने कोई एलिमेंट उसमें डाले ही नहीं है. और वो तो इसलिए हम पुशबैक फंक्शन का यूज करते हैं. अगर मैं कर दूंगी ना आंसर ऑफ आई, अगर मैं वेक्टर इंट आंसर लिखकर आंसर ऑफ 0 इक्वल टू 2 लिख दूंगी तो ये गलत हो जाएगा, ये एरर दे देगा मुझको. आंसर ऑफ आई इक्वल टू 2 लिख दूंगी तो ये एरर दे देगा मुझको. ठीक है, तो इस क्वेश्चन में मेरी अप्रोच ये रहेगी कि मैं राइट से ट्रवर्स करना शुरू करूंगी और सबसे पहले राइट मोस्ट एलिमेंट राइट से ट्रवर्स करना शुरू करूंगी. तो राइट मोस्ट एलिमेंट पे तो जाने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि राइट मोस्ट एलिमेंट तो हमेशा ही लीडर होगा. तो मैं आंसर के अंदर पुश बैक कर देती हूँ ए ऑफ एन माइनस वन. ठीक है, आंसर के अंदर मैंने पुश बैक कर दिया है ए ऑफ एन माइनस वन. अब एन माइनस टू से लूप का स्टार्टिंग कर देती हूँ. ठीक है, अब मुझे करना क्या है कि जैसे ही इससे कोई बड़ा एलिमेंट मिलेगा तो मेरे को, मैं एक वेरिएबल भी ले लेती हूँ इंट मैक्सिको एन से, जिनो मैक्सिमम एलिमेंट जो हमें मिलता जा रहा है इक्वल टू ए ऑफ एन माइनस वन. ठीक है, अब एम के अंदर मैं डाल देती हूँ ए ऑफ एन माइनस वन. अब एन माइनस टू से लूप से जाना स्टार्ट करती हूँ मैं, जब तक ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है, जब तक एरे में एलिमेंट्स एग्जिस्ट कर रहे हैं तब तक जितने एलिमेंट्स हैं उन पर लूप चलाऊंगी फ्रॉम राइट टू लेफ्ट. ठीक है, इफ ए ऑफ आई इज ग्रेटर देन एम, अगर ए ऑफ आई जो है इज ग्रेटर देन और इक्वल टू, अगर ए ऑफ आई इज ग्रेटर देन और इक्वल टू एम है तो
मैं क्या कर दूंगी, आंसर डॉट पुश अंडरस्कोर बैक ए ऑफ आई एंड देन एम इक्वल टू, मतलब मैंने बोल दिया कि भाई मैक्सिमम एलिमेंट अब ए ऑफ आई है और ए ऑफ आई को पुश भी कर दिया, ठीक है, तो ये कोड हो गया हमारा। लेकिन अब आप नोटिस करोगे कि हमने तो एलिमेंट, हमें तो 17 5 2 चाहिए, बट हमने इंसर्ट तो ऐसे करे हैं, पहले 2 करा, फिर 5 2 से बड़ा 5 मिला, 5 कर दिया, फिर उससे बड़ा 17 मिला, मतलब हम इस ऑर्डर में चल रहे हैं, तो जैसे जैसे बड़े बड़े एलिमेंट्स मिलते जा रहे हैं ना, हम उनको इंसर्ट करते जा रहे हैं, हमको मिला 17 17 कर दिया, लेकिन हमने तो इस ऑर्डर में इंसर्ट किया ना, पहले 2 फिर 5 फिर 17, बट हमें तो प्रिंट ए करना है 17 5 2, मतलब जो वेक्टर है उसको हमें रिवर्स करना पड़ेगा, तो हम रिवर्स फंक्शन कॉल कर देंगे, रिवर्स आंसर डॉट बिगिन कॉमा आंसर डॉट एंड, ठीक है, अभी रिवर्स कर दिया है मैंने एरे को, वेक्टर को, अब हम लोग इसको इसको सॉरी मैं रिटर्न करना भूल गई, रिटर्न आंसर, तो एक बार देख लेते हैं किस पे आ रहा है, सही आंसर तो करेक्ट आ रहा है, ऊपर सबमिट भी कर देते हैं, तो देखो ये सारे टेस्ट केसेस पास कर रहा है और ये सबमिट पे हो गया है, तो इस क्वेश्चन में अगर किसको डाउट है तो वो पूछ सकते हो। अब्रेल कोई डाउट है किसी का आया है? नहीं नहीं अभी किसी का नहीं आया, ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, दैट इज द चॉकलेट डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉब्लम। चॉकलेट डिस्ट्रीब्यूशन प्रॉब्लम ये आई गेस फ्लिपकार्ट की प्रॉब्लम है, तो इसमें ना सबसे पहले सवेरे पता होना चाहिए, सवेरे ये होता है कि कॉन्टिजियस पार्ट ऑफ एन एरे को हम सवेरे कहते हैं, ठीक है, तो हमें ना एक, हमें एक एरे दिया हुआ है, वेक्टर दिया हुआ है ए, उसका साइज दिया हुआ है एन और एक एम दिया हुआ है, एक बार एक क्वेश्चन को रीड कर लो सब कि जस्ट अ मिनट, देखो गिवन एन एरे ए ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स ऑफ साइज एन वेयर ईच वैल्यू रिप्रेजेंट्स द नंबर ऑफ चॉकलेट्स इन अ पैकेट, ईच पैकेट कैन हैव अ वेरिएबल नंबर ऑफ चॉकलेट्स, मतलब जितने पैकेट्स है ना सब, हमारे पास एक एरे दिया हुआ है जिसमें एरे की वैल्यूज ये बता रही हैं कि नंबर ऑफ चॉकलेट्स इन अ पैकेट, कि एन पैकेट्स है और हर एक पैकेट के अंदर कितनी चॉकलेट है वो एरे की वैल्यूज बता रही है, हर एक पैकेट के अंदर जरूरी नहीं है कि सेम चॉकलेट हो, मल्टी वेरिएबल चॉकलेट भी हो सकती है। अब आपके पास एम स्टूडेंट्स हैं, आपका टास्क ये है कि आपको डिस्ट्रीब्यूट करनी है चॉकलेट के पैकेट्स को अमंग एम स्टूडेंट्स, एम स्टूडेंट्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करना है सच दैट ईच स्टूडेंट गेट्स एग्जैक्टली वन पैकेट, कि हर एक स्टूडेंट के पास एग्जैक्टली एक ही पैकेट आए और डिफरेंस बिटवीन मैक्सिमम एंड मिनिमम नंबर ऑफ चॉकलेट इज मिनिमम, मतलब कि मतलब आपको एम स्टूडेंट्स के अंदर चॉकलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करनी है सबसे पहली बात तो ये, और उसके बाद, उसके बाद जैसे देखो ये टेस्ट केस है, तो अब जिस किसी स्टूडेंट को मैक्सिमम मिलेंगी उन एम चॉकलेट्स एम पैकेट्स में से, किसी स्टूडेंट को मैक्सिमम नंबर ऑफ चॉकलेट्स मिलेंगे, किसी स्टूडेंट को मिनिमम नंबर ऑफ चॉकलेट्स मिलेंगे, तो अगर हम दोनों का डिफरेंस लिए ना तो वो कम से कम होना चाहिए, ज्यादा नहीं करना हमको वो डिफरेंस, ताकि स्टूडेंट्स के बीच में मतलब लड़ाई वड़ाई ना हो, ठीक है, तो अब हम इसको देखते हैं कि कैसे करेंगे, एक 1 मिनट दे रही हूँ मैं, आप फटाफट से एक बार इसके अप्रोच सोच लो। तो हमको ये एरे दिया हुआ है जिसके अंदर कुछ वैल्यूज है, वैल्यूज क्या क्या है, 3 3 4 1 9 56 7 9 और 12, अब हमें मतलब कितनी मतलब कौन कौन सी दी है हमें इससे तो फर्क ही नहीं पड़ता, हमें बस 5 नंबर्स लेने हैं कुछ इस तरह से सच दैट उनके मैक्सिमम और मिनिमम का डिफरेंस कम से कम हो, ठीक है, तो मैं क्या करती हूँ इसको सॉर्ट कर देती हूँ सबसे पहले,
मैं बस ऐसे आ जाएगा 1, 3, 4, 7, 9, 9, 12 and 56. ठीक है, अब अगर मैं ये पांच चॉकलेट्स देती हूँ, देखो वैसे तो मैं कोई भी दे सकती हूँ लेकिन मेरे को डिफरेंस कम से कम करना है ना, तो मैं ये पांच देती हूँ सबसे पहले स्टूडेंट्स को. ठीक है, तो ये पांच स्टूडेंट्स को देती हूँ तो क्या होगा मेरे पास, मिनिमम ये आएगी और मैक्सिमम ये आएगी. अब इनका डिफरेंस लेते हैं तो वो आ जाएगा 8. अब हम देखेंगे कि इसमें तो हमें डिफरेंस पता चल गया 8, क्या हमें इससे कम डिफरेंस भी मिल रहा है कहीं पर, तो हम उसको ले लेंगे, वो वाली चॉकलेट डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे. फॉर एग्जाम्पल 3 से लेकर 9 तक अब हमें डिफरेंस इससे कम मिल गया, तो हम इसको ये मतलब ये वाला 3, 4, 7, 9, 9 ये वाली चॉकलेट्स के पैकेट्स डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे. अब आगे देखते हैं क्या हमें इससे भी कम डिफरेंस मिल रहा है. आई डोंट थिंक कि मिलेगा, पर एक बार चेक करते हैं. इस 4 से लेकर के इस 12 तक डिफरेंसेस 8, इस 7 से लेकर के इस 56 तक डिफरेंसेस 49. तो मिनिमम डिफरेंस हमें कहाँ मिल रहा है, जहां पर 3, 4, 7, 9, 9 के केस में, और मिनिमम डिफरेंस की वैल्यू 6 है, तो हमें मिनिमम डिफरेंस ही प्रिंट करना है. ठीक है, तो अब चलते हैं इस क्वेश्चन को करते हैं. दी दी इसमें क्वेश्चन में ये बोल क्या रहा है, मतलब कि अगर 5 पैकेट्स हैं तो मतलब हर एक स्टूडेंट को एक चॉकलेट मिलनी चाहिए या पैकेट मिलना चाहिए, कि ये जो पूरा पैकेट ईच स्टूडेंट गेट्स एग्जैक्टली 1 पैकेट, मतलब एरे की एक वैल्यू हर एक स्टूडेंट को मिलेगी. अच्छा, और वो कितने भी हो सकते हैं उसके अंदर, उससे मतलब नहीं है हमें, बस मिनिमम होनी चाहिए ये चेक करना है, डिफरेंस मिनिमम होना चाहिए. अब हमें वेक्टर दिया हुआ है, हमने लास्ट क्लास में सीखा ही था वेक्टर को सॉर्ट करना, फटाफट से कर देते हैं. सॉर्ट ए डॉट बिगिन कॉमा ए डॉट एंड. अब हमने इसका सॉर्ट कर दिया है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, एक वेरिएबल ले लेंगे आंसर जो कि हम रिटर्न करेंगे, और उसको अंदर वैल्यू डाल देते हैं कि मिनिमम डिफरेंस की वैल्यू अभी तो है int underscore max. ठीक है, अब 4 = 0, 0 से जाएंगे हम और i less than हर एक एलिमेंट पर जाएंगे, i less than i plus plus. ठीक है, इफ अगर देखो हमें दो ही एलिमेंट्स कंपेयर करने हैं बेसिकली, एक तो a of i और उससे बड़ा वाला एलिमेंट जो होगा वो कौन सा होगा, a of i plus k. अब ये चेक करना पड़ेगा कि i plus k ही होगा या i plus k minus 1 होगा. देखो i अगर k की वैल्यू, देखो कोई इनपुट डाल के देख लो, सॉरी ये k नहीं होगा, ये होगा m. i plus m minus 1 होगा ये, because देखो suppose m की value 2 होती तो हम a of i plus 1 और a of i लेते, तो m की value 2 minus 1 is 1, i plus 1 minus a of i. तो ऐसे examples put करके अपना formula निकाल लिया करो कि कौन सी value है. तो यहाँ पर if condition आएगी, sorry, answer equal to minimum of answer comma a of i plus m minus 1 minus a of माइनस ए ऑफ आई. और ये मतलब ये वाला इंडेक्स एग्जिस्ट होने के लिए, ये मतलब ये वाला इंडेक्स हम वैल्यू यूज तो कर रहे हैं बट क्या पता ये एग्जिस्ट ही ना करता हो, तो सबसे पहले हम इफ में ये डाल देंगे, आई प्लस एम माइनस वन जो है जिस इंडेक्स को हम यूज कर रहे हैं इट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 0, वरना नहीं चलाना हमको. ठीक है, अब ये हमने आंसर निकाल लिया है तो रिटर्न कर देंगे आंसर, सिंपल. और एक बार कंपाइल करके देख लेते हैं कि कोई एरर वगैरह तो नहीं है इसके अंदर. एरर है, ओके, लॉन्ग लॉन्ग इंट वैल्यू टाइप. अच्छा देखो ये इंट है और ये लॉन्ग लॉन्ग है, तो मैं इस आंसर को भी लॉन्ग लॉन्ग ही ले लेती हूँ.
ये -56 क्यों दे रहा है हमको आंसर? एक बार चेक करते हैं, लाइक हमारा एरे था ये, तो जस्ट अ सेकंड, सबसे पहले हमने एरे को सॉर्ट कर दिया, ठीक है, उसके बाद हमने एक आंसर वेरिएबल लिया जो मिनिमम डिफरेंस बताएगा, तो हमने उसका उल्टा उसके अंदर स्टोर कर लिया. अब i का लूप चल रहा है 0 से लेकर के n तक, i प्लस प्लस, हम ये इंडेक्स को एक्सेस कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि इट शुड बी ग्रेटर देन इक्वल टू 0. और हम लोगों को प्रिंट करना है डिफरेंस बिटवीन मैक्सिमम नंबर ऑफ चॉकलेट्स एंड मिनिमम नंबर ऑफ चॉकलेट्स, और उसका हमने मिनिमम निकाल लिया. एक बार ना इसका वो भी देख लो, जिसका ये वाला कोड है, लॉन्ग लॉन्ग आंसर में इंटर उसको मैक्स रखा, i प्लस n माइनस 1 लेस देन इक्वल टू, अच्छा इसको लेस देन इक्वल टू n भी होना चाहिए, लेस देन n होना चाहिए, मतलब ये अपने कंस्ट्रेंट्स में सेटिस्फाई होना चाहिए, तभी हम लोग कंप्यूट करेंगे इसको. तो अब एक बार कंपाइल करके देखते हैं, आंसर आ गया है 6, सब पर सबमिट भी कर देते हैं. ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन भी हो गया. दिया आपने क्या चेंज करा है इसके अंदर? मैंने एंड डाल के आई प्लस एम माइनस वन लेस देन एन किया. अच्छा, आपने यहाँ पे बेसिकली रेंज दे दी है कि 0 से लेके n तक होना चाहिए इसकी रेंज. हाँ, बिल्कुल सही. अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम लोग करने वाले हैं वो है इक्वल सम. इसको मतलब इक्वल सम नाम दिया है, अदरवाइज जो क्वेश्चन है ना ये इक्विलिब्रियम का है. ठीक है, सो इस क्वेश्चन को रीड करने के लिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा टाइम दे रही हूँ. गिवन एन एरे ARR एंड ऑफ लेंथ n, डिटरमाइन इफ देयर एग्जिस्ट्स एन एलिमेंट इन द एरे सच दैट सम ऑफ एलिमेंट्स ऑन इट्स लेफ्ट इज इक्वल टू सम ऑफ एलिमेंट्स ऑन इट्स राइट. इफ देयर आर नो एलिमेंट्स टू द लेफ्ट और राइट देन द सम इज कंसीडर्ड टू बी 0. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को करते हैं. 1, 2, 3 दिए हुए, तो लेफ्ट से कर्ण देखें और राइट से देखें, तो हमारे पास 1, 2 मतलब इस क्वेश्चन में बोला है सम ऑफ एलिमेंट्स ऑन इट, मतलब अगर हम इस वाले इंडेक्स को कंसीडर करते हैं तो इसके लेफ्ट में एलिमेंट का सम ये है, राइट में भी 3 है, तो इसलिए इसका आंसर है यस. इस क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं बन रहा, तो इसका आंसर हो जाएगा नो. तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग प्रीफिक्स सम एरे और पोस्ट फिक्स प्रीफिक्स सम एरे बनाएंगे इसके अंदर. ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग इसको ट्राई करते हैं. हाँ, तो हम क्या करेंगे, एक तो लेफ्ट सम और एक राइट सम का एरे बनाएंगे. लेफ्ट सम का एरे बनाया जिसका लेफ्ट सम का एरे बनाया हम लोगों ने जिसका साइज है n, और राइट सम का एरे बनाया जिसका साइज है n. देखो, अब लेफ्ट सम वाले को कंप्यूट करते हैं. लेफ्ट सम निकालना तो मतलब हमको 0 से स्टार्ट करना पड़ेगा, और हमें 0th इंडेक्स पे, क्योंकि उसके लेफ्ट में कोई एलिमेंट नहीं है, तो उस पे 0 डालना पड़ेगा. तो l सम ऑफ 0 इक्वल टू 0 और राइट सम ऑफ n माइनस 1 इक्वल टू 0. ठीक है, अब दो लूप चलाते हैं लेफ्ट सम और राइट सम पूरे एरे में वैल्यूज कंप्यूट करने के लिए. int i equal to 1, i less than n, i plus plus. ठीक है, अब हम क्या करेंगे, देखो ध्यान से. l sum of i equal to l sum of i minus 1 plus arr
ऑफ आई, मतलब लेफ्ट सम ऑफ आई के अंदर वैल्यू आ जाएगी लेफ्ट सम ऑफ आई माइनस वन, मतलब पहले से क्या सम आ चुका है अभी तक और उसके अंदर इसको ऐड कर देंगे और इसको लेफ्ट सम ऑफ आई में डाल देंगे। इसी तरीके से हम लोग चलाएंगे फोर इंट आई इक्वल टू एन माइनस टू आई ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो आई माइनस माइनस आर सम ऑफ आई इक्वल टू आर सम ऑफ आई प्लस वन प्लस ARR of I, तो ये बन गए हमारे लेफ्ट सम एरे और राइट सम एरे, ठीक है। फिर हम चलाएंगे लूप I इक्वल टू वन I लेस देन n माइनस I लेस देन n माइनस n माइनस वन तक ही जाना चाहिए, n माइनस टू तक जाना चाहिए, दैट इज लेस देन n माइनस वन I प्लस प्लस, ठीक है। तो i इक्वल टू वन आई लेस देन एन माइनस वन आई प्लस प्लस, तो यहाँ पर हम जाएंगे और हम लोग चेक करेंगे इफ एल सम ऑफ आई माइनस वन इक्वल टू इक्वल टू आर सम ऑफ आई प्लस वन, मतलब आईएस इंडेक्स के लिए उसके लेफ्ट तक का एल सम जो है वो एल सम में पड़ा है, राइट तक का सम जो है वो आर सम में पड़ा है और वो भी आई प्लस वन तक चेक करेंगे। तो अगर ये इक्वल है तो हम लोग रिटर्न कर देंगे यहाँ से यस, और अगर ये पूरा लूप चल गया और हमको तब भी नहीं मिला अपना एलिमेंट तो हम लोग क्या करेंगे, रिटर्न नो, कि मतलब हमें सारे एलिमेंट को चेक कर लिए हमको कोई भी नहीं मिला है और क्यों दे रहा है एक सेकेंड। अगर हम इसमें देखें तो इस एलिमेंट के लिए फॉर इट आई इक्वल टू वन आई इक्वल टू वन से स्टार्ट कर रहे हैं आई प्लस वन पे जा रहे हैं आई प्लस वन मतलब इक्वल टू एन माइनस वन, तो हम गैस रिटर्न कर रहे हैं। एक बार इस क्वेश्चन का ना ड्राई रन करते हैं, ठीक है, तो फटाफट से करते हैं क्लियर हो जाएगा। तो जस्ट गिव मी अ सेकंड कि इसमें नो क्यों दे रहा है। तो हमारे पास जो एरे है वो है वन टू, जस्ट अ सेकंड लेट मी चेंज द कलर। The elements of the array are one, two, three and three. ठीक है, अब लेफ्ट सम एरे बनाते हैं। तो हमने लेफ्ट सम में क्या किया है कि एक सेकेंड, हाँ तो हम लोगों ने लेफ्ट सम में किया क्या है, आई का इसमें तो जीरो डाल दिया है। अब लेफ्ट सम ऑफ आई इक्वल टू लेफ्ट सम ऑफ आई माइनस वन तक का सम That is zero plus error of I. Left sum of I equal to left sum of I minus one. Okay, I got the mistake कि हमने क्या करी है। एक सेकेंड इसको करेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा error of I minus one. Okay. देखो हमें उसके लेफ्ट में देखना है ना, और सिमिलरली यहाँ पर हमको उसके राइट में देखना है, तो ऐसा करने से आई थिंक हमारा आंसर ठीक हो जाना चाहिए। कंपाइलेशन कंप्लीटेड योर आउटपुट नो वन टू थ्री थ्री, ठीक है। तो अब चेक करते हैं, अब यहाँ पर सम क्या आएगा, लेफ्ट सम ऑफ आई माइनस वन प्लस एआरआर ऑफ आई माइनस वन, तो यहाँ पर आ जाएगा वन, लेफ्ट सम ऑफ आई माइनस वन प्लस एआरआर ऑफ आई माइनस वन, तो यहाँ पर आ जाएगा थ्री,
ठीक है, तो बेसिकली मेरे अकॉर्डिंग ऐसा होना चाहिए कि फिर से हम करते हैं लेफ्ट सम ऑफ i माइनस वन प्लस एरर ऑफ ठीक. अब राइट सम निकालते हैं. राइट सम में हम लोगों ने क्या करा है, थ्री प्लस जीरो थ्री, देन यहाँ पर तो जीरो आ जाएगा, यहाँ पर थ्री आ जाएगा, यहाँ पर सिक्स आ जाएगा और यहाँ पर आ जाएगा एट. तो हम लोगों को बस एक छोटी सी मिस्टेक हो गई है यहाँ पर कि सी देखो कोडिंग में तो ये सब चलता ही रहता है कि कभी चल रहा है कभी नहीं चल रहा है, बट द मेन थिंग इज कि तुम्हें सीखना पड़ेगा और मिस्टेक्स को रेक्टिफाई करना आना चाहिए. दैट्स द मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट. एक बार सबमिट करके देख लेते हैं कि चल भी रहा है या नहीं चल रहा है. दी आपने इसमें लेफ्ट सम और राइट सम के लिए जो ith एलिमेंट है वो ऐड करना चाहिए ना लेफ्ट में, आपने i प्लस वन और ऊपर i माइनस वन क्यों ऐड करा? क्योंकि हमें वो एलिमेंट नहीं चाहिए, हमें उससे लेफ्ट तक का सम चाहिए. नहीं लेफ्ट सम के अंदर जो i माइनस वन है वो क्लियर है, फिर प्लस में जो आपने ए आर आर i माइनस वन करा है वहाँ ए आर आर i होना चाहिए ना कि वो पर्टिकुलर एलिमेंट जो आ रहा है उसे ऐड कर दूं. देखो जैसे एरे है 1 2 3 3 ठीक है, अब जीरो आया तो जीरो को हमने सबसे पहले मतलब इसके लेफ्ट में क्या सम है जीरो. ओके इसके लेफ्ट में सम क्या है, तो अभी तक इससे पीछे तक का सम जो आया हुआ था वो मतलब इसको तो इंक्लूड ही नहीं किया ना हमने, समझ रहे हो? जैसे कि जो लेफ्ट सम आई माइनस वन है इसका मतलब तो ये हो गया कि प्रीवियस वाला एलिमेंट तक का सम जो आपके पास है. हाँ. ठीक है, अब नेक्स्ट एलिमेंट क्या आया टू, टू तो ith एलिमेंट है ना उसका, i माइनस वन थोड़ी ना. तो देखो अगर मैं एरर i करके बनाऊंगी तो टू आ जाएगा यहाँ पर. ओके प्रीवियस वाले को ऐड करते हुए चलना है. हाँ क्योंकि हमें बोला इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डिफरेंस है, इसमें ये बोला है कि हम लोगों को प्रीवियस वाले को मतलब लेफ्ट मतलब इस लेफ्ट सम मतलब हमें ना पीछे राइट लेफ्ट साइड में जितने एलिमेंट है उनका सम करना है, राइट साइड में जितने एलिमेंट है उनका सम करना है. ठीक है मतलब इस एलिमेंट के मतलब इस इंडेक्स मतलब ये जीरोथ इंडेक्स है तो इसकी वैल्यू होगी इसके लेफ्ट में कितने एलिमेंट्स का जो इसका सम है, इस इंडेक्स की वैल्यू होगी इसके लेफ्ट में जो एलिमेंट है ना उनका सम है. इसके लेफ्ट में कोई नहीं है तो जीरो आ गया, इसके लेफ्ट में जो है वो और पीछे जो थे उनका सम प्लस ये वाला वो यहाँ पर आ जाएगा. तो जब फर्स्ट लूप फर्स्ट आइटरेशन होगी हमारे फर्स्ट लूप की लेफ्ट सम वाले, तो एक बार बताना बस फर्स्ट आइटरेशन बता दो क्या होगा इसका आउटपुट. हाँ देखो हमारे पास है 1 2 3 3 अब 0 1 2 3 हमारा इंडेक्स है. तो देखो मैं कोड को नहीं देख रही, मैं सिर्फ सोच रही हूँ कि मेरा आउटपुट क्या आना चाहिए. तो जीरो तो सबसे पहले मैंने डाल दिया जीरो क्योंकि इसके लेफ्ट में कुछ है ही नहीं. ओके इसके लेफ्ट में सिर्फ एक ही एलिमेंट है जो है वन, तो मैंने वन डाल दिया. इसके लेफ्ट में दो एलिमेंट्स है वन और टू, तो मैंने थ्री डाल दिया. इसके लेफ्ट में तीन एलिमेंट्स है 3 और 2 5 प्लस 1 6, तो मैंने 6 डाल दिया. ओके तो बस इसी का कोड लग दिया. अच्छा ठीक है ठीक है, अब इस क्वेश्चन के बाद हम लोग मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर. इस क्वेश्चन तक किसी को भी किसी भी तरह का कोई डाउट? नो दी. अब हमने एक क्वेश्चन करेंगे जो कि है फर्स्ट बैड वर्जन. वैसे तो इजी कैटेगरी का है बट इसमें थोड़ा सा सोचना पड़ेगा. सबसे पहले बाइनरी सर्च आई होप सबको आता होगा कि बाइनरी सर्च के अंदर हम लोग करते क्या है कि सबसे पहले जैसे हम एक बुक खोलते हैं हमें स्पेसिफिक पेज नंबर ढूंढना होता है तो हम उसके लिए बाइनरी सर्च का यूज करते हैं. तो हमारे पास कुछ नंबर दिए हुए हैं सॉर्टेड ऑर्डर में 5 6 7 8 9, इसके इंडेक्सेस हैं 0 1 2
थ्री और फोर, हम उनको सबसे पहले निकालेंगे मिड, मिड निकालेंगे स्टार्ट प्लस एंड माइनस स्टार्ट डिवाइडेड बाय टू. तो हमने इस फॉर्मूले का यूज करके हम लोगों ने मेड निकाला. अब कोई सब कोई बोलेगा कि मैं स्टार्ट प्लस एंड बाय टू भी कर सकती हूँ, क्योंकि इसको सॉल्व करेंगे तो वही आएगा. लेकिन ये वो क्वेश्चन है जो मैं तुम्हें दिखाऊंगी एक्सेप्शन, कि मैंने जब स्टार्ट प्लस एंड बाय टू किया, पहले मैं भी ऐसे ही करती थी, जब मैंने किया तो मेरा एरर आ गया, और जब मैंने इसको यूज किया तो मेरा एरर हट गया. तो बेसिकली तब से मैंने सीख लिया कि हाँ इसी चीज को यूज करना है. अब अगर एरर ऑफ मिड अगर बड़ा है टारगेट से, हम जिस टारगेट को ढूंढ रहे हैं, तो मतलब हम जिसको नंबर को ढूंढ रहे हैं वो तो छोटा है ना एरर ऑफ मिड से, तो बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, एंड इक्वल टू मिड माइनस वन, एंड अदरवाइज हम लोग कर देंगे स्टार्ट इक्वल टू मिड प्लस वन. ठीक है, अब मिड आ गया हमारा. मिड आने के बाद अगर मिड ही टारगेट के, अगर एरर ऑफ मिड ही टारगेट के इक्वल है तो हम लोग क्या करेंगे, एरर ऑफ मिड ही टारगेट के इक्वल है तो हम लोग मिड ही रिटर्न कर देंगे, क्योंकि हमें तो इंडेक्स ही चाहिए था टारगेट का. तो जो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है ना, वो होती है ऑर्डर ऑफ लॉग एन. लेकिन कभी किसी ने एक चीज सोची है, मतलब मैंने सोची कि देखो अगर हम इसके ना, अगर तुम जेएफजी पे या किसी पर भी सर्च करोगे तो तुम्हें दो तरह के सॉल्यूशंस मिलेंगे. एक सॉल्यूशन जो मिलेगा वो मिलेगा, रिकर्सिव अप्रोच. सेम मतलब स्टार्ट एंड को तुमने फंक्शन के आर्ग्यूमेंट्स में लिया हुआ होगा, और फंक्शन में आर्ग्यूमेंट्स में लेने के बाद तुम लोग क्या करोगे, उस फंक्शन को उस मतलब उस पर रिकर्सिव कॉल करते जाओगे. बट अगर तुम इसका आइटरेटिव मेथड ट्राई करते हो ना, तो ऑफ वन की स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी होती है, बिकॉज तुमने एक मिड तो वेरिएबल बनाया एक्स्ट्रा, और क्या ही बनाया, स्टार्ट और एंड बनाया, बस तीन वेरिएबल, तो ऑफ वन साइज ऑफ इनपुट पर डिपेंड नहीं कर रहा है वो. लेकिन अगर तुम इसका रिकर्सिव अप्रोच ट्राई करोगे तो स्टैक की स्पेस भी तो बढ़ती जाएगी ना हर बार, और वो जाएगी लॉग इन तक, तो स्पेस भी रिकर्सिव अप्रोच में जाती है ऑफ लॉग इन, जबकि अल्टरनेटिव अप्रोच में ऑफ वन की स्पेस होती है. तो ये चीज भी एक बार ध्यान रखना थोड़ी सी. ठीक है, अब इस क्वेश्चन को ट्राई करते हैं. इस क्वेश्चन एक बार रीड कर दो इस क्वेश्चन को. इसने बोला है कि आपके पास n वर्जन्स हैं और 1 to n. ठीक है, अब एंड यू वॉन्ट टू फाइंड आउट द फर्स्ट बैड वन विच कॉसेस ऑल, मतलब अगर आपको हो जाए, मतलब इसके अंदर ऐसे कि कुछ गुड है एंड दे आर फॉलोड बाय सम बैड वर्जन्स. ठीक है, अब आपको नहीं पता कि कौन इसमें, जैसे क्वेश्चन में दिया हुआ है कि फोर, तो फोर ही आंसर होगा. मतलब फर्स्ट बैड वर्जन जो है ना, वो आपको बताना है कि बैड वर्जन्स की स्टार्टिंग कहाँ से हो रही है, ये आपको बताना है. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को करते हैं. फर्स्ट बैड वर्जन क्वेश्चन है. सबसे पहले हम लोग इसके अंदर बाइनरी सर्च ही लगाएंगे कि हम क्या करेंगे, start equal to 0, end equal to n. और ये जो इस बैड वर्जन है ना, ये आपको बताएगा कि मतलब आपको ना इस क्वेश्चन को करना है. आप ऐसा भी कर सकते हो कि 1 से लेकर के n तक सारे एलिमेंट्स पे चले गए, सारे एलिमेंट्स पे जाने के बाद आप लोग क्या कर रहे हो, इस बैड वर्जन वाले फंक्शन को कॉल कर रहे हो, चेक कर रहे हो कि ये है या नहीं है. तो वो तो ऑफ एन की टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होगी. बट आपको क्या करना है, यू शुड मिनिमाइज द नंबर ऑफ कॉल्स टू द एपीआई. मतलब ये एक एपीआई है, एक फंक्शन है जो कॉल कर रहा है, कॉल कर रहा है जिसको, तो आपको इसको कॉल्स भी मिनिमाइज करनी है. तो आपको उसी तरह से, तभी इसीलिए बाइनरी सर्च लाइक दिस, वरना हम तो नॉर्मल भी कर सकते थे. ठीक है, तो इफ स्टार्ट इक्वल टू जीरो, इन स्टार्ट इक्वल टू जीरो, एंड इक्वल टू एन, ये कर दिया हमने. ठीक है, वाइल स्टार्ट इज लेस देन इक्वल टू एंड. ठीक है, अब मिड निकालते हैं इसके अंदर. स्टार्ट प्लस एंड माइनस स्टार्ट डिवाइडेड बाय टू. तो हम लोगों ने निकाल लिया मिड. देखो इफ अगर मिड वाले इंडेक्स, मतलब नम, एक सेकेंड,
मिड मिल गया हमको, अब हम मिड को चेक करेंगे कि क्या वो बैड है या नहीं है. इफ इज बैड वर्जन ऑफ मिड, अगर मतलब ये बताएगा कि वर्जन बैड है या नहीं है. अगर इसने बोला कि वर्जन बैड है, इसने बोला कि वर्जन बैड है, और एक सेकेंड, अगर इसने बोला कि वर्जन बैड नहीं है और इससे अगला वाला आप चेक करोगे उसने बोल दिया कि ये तो वर्जन बैड है, तो आपका मतलब कि फर्स्ट, एक सेकेंड, आपने इसको चेक किया, इसने बोला कि ये जो वर्जन है ना ये बैड नहीं है, मतलब ये गुड वर्जन है, तो आपने क्या करा, हर एक पॉइंट में ना आप दो को चेक करोगे, तो हर एक पॉइंट पे आप दो को चेक करोगे, आपने बोला, आपने देखा और आपने बोला कि ये तो बैड नहीं है, मतलब इसका मतलब हो गया नॉट बैड. मतलब कि ये तो एक गुड वर्जन है, तो गुड वर्जन है तो आप उससे नेक्स्ट वाला चेक करोगे कि नेक्स्ट वाला बैड है या नहीं है. तो आप एक काम करो, आप क्या करोगे यहाँ पर, इफ इज बैड वर्जन ऑफ मिड प्लस वन, अगर अगर ये बैड नहीं है और ये बैड है, मतलब ये इक्वल टू ट्रू है, तो हम लोग क्या करेंगे, रिटर्न मिड प्लस वन. कि देखो ना हमें फर्स्ट बैड वर्जन मिल गया क्योंकि मिड वाला बैड नहीं था बट मिड प्लस वाला बैड था, तो हमने उसको रिटर्न कर दिया. अब हम लोग क्या करेंगे, एक केस और देखते हैं कि अगर देखो इस बैड वर्जन मिड प्लस वन अगर ट्रू है तो सही है, अगर फॉल्स है वो भी बैड नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, स्टार्ट को मूव कर देंगे, मतलब ये भी गुड है ये भी गुड है, तो बैड वाला कहीं आगे होगा, तो हम स्टार्ट को मूव कर देंगे मिड प्लस वन पर. और अगर हमने एक वर्जन को चेक किया और वो था हमारा गुड वर्जन मतलब बैड वर्जन, तो हम और पीछे जाएंगे और पीछे जाकर देखेंगे, तो उसमें हम कर देंगे एंड इक्वल टू मिड माइनस वन. अब इसके अंदर एक चीज देखनी पड़ेगी कि अगर एक ही वर्जन है आपके पास, इस क्वेश्चन में बोला हुआ है ना कि आपका अपना मतलब स्टार्ट को एक तो वन से स्टार्ट करना पड़ेगा, या फिर अगर हम जीरो से भी करते हैं तो हम लोगों को एक चीज ध्यान में रखनी पड़ेगी कि मिड है ना कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए. तो अगर मिड ही हमारा वन हो गया है, अगर मिड किसी भी पॉइंट पर अगर हमारा वन हो गया है, मतलब फर्स्ट इंडेक्स पर आ गया है, तो वो आगे ही जाए पीछे ना जाए, क्योंकि अगर हम और करेंगे ऑपरेशन तो वो जीरो भी हो सकता है. ठीक है, तो मैं कर दूंगी यहाँ पर रिटर्न मिड, एक बार रन करके देखते हैं इसको. ओके, आई हैव टू स्टार्ट वेयर इज इट इज एसटी. तो हमको क्या करना था, यहाँ से रिटर्न करना था कुछ. हाँ, तो यहाँ पर कुछ भी वैल्यू देते हैं रिटर्न माइनस वन, कि हमारा जो रिटर्न होना होगा वो तो वहीं से हो जाएगा. अब इसको सबमिट करते हैं. अब इसमें देखो फिर से चला है, तो अब हम क्या करते हैं एक बार ड्राई रन करके देखते हैं. देखो स्टार्ट इक्वल टू जीरो है और देखो एक ही एलिमेंट है, मतलब एन की वैल्यू है टू,
तो हमारा और बैड की वैल्यू है 2, मतलब सेकंड वाला एलिमेंट जो है वो हमारा वो वाला हमारा बैड है. तो हम लोग एक बार इसका ड्राई रन करते हैं कि हमारे पास दो नंबर्स हैं, ठीक है, एक नंबर है 1, एक नंबर है 2. ठीक है, तो अब हम लोग देखते हैं. स्टार्ट इक्वल टू 0, स्टार्ट को हमने करा 1 से स्टार्ट क्योंकि हमारा फर्स्ट नंबर है 1 और एंड किया n, n है 2. तो 1 + 2 = 3 डिवाइडेड बाय 2 = 1. अब फर्स्ट 1 पर देखते हैं, जस्ट अ मिनट, इसको यहां से हटा. देखो ये केस, एक एज केस है जिस पर ये गलत देगा कि अगर मिड की वैल्यू ही 1 है और एन की वैल्यू भी 1 है तो 2/2 1 हो जाएगा. अब देखो बेसिकली हम रिटर्न कब कर रहे हैं, जब हम दो वैल्यूज को कंसीडर कर रहे हैं, और यहाँ पर हम लोग दो वैल्यूज को कंसीडर नहीं करना चाहते, हम लोग एक ही वैल्यू से अपना आंसर निकालना चाहते हैं. तो इफ एन = 1 रिटर्न एन, हमें 1 ही रिटर्न करना है. एक सेकेंड, इसको मैं एक बार रन कर देती हूँ. तो इस केस में क्या हो रहा है, दो नंबर्स हैं और 1 से ही है हमारा, तो ये मतलब पूरा लूप चल रहा है तभी ये हमारा -1 रिटर्न कर रहा है. अब देखते हैं कि कैसे कर रहा है -1 रिटर्न. तो देखो दो नंबर्स हैं हमारे पास 1 और 2, ठीक है. अब स्टार्ट इक्वल टू 1 और एंड है, स्टार्ट इक्वल टू 1 है और एंड है 2. 1 + 2/2 = 3/2 = 1. तो हम गए 1. तो हम इसमें एक कंडीशन डाल सकते हैं कि इफ मिड = 1 एंड इज मतलब वो मिड 1 है, मतलब उसे पीछे तो हम जा नहीं सकते हैं और वो बैड भी है. ऑफ मिड = 2, तो यही एक कैसा केस बनेगा. बस अब चल जाएगा, ठीक है. तो देखो इसका रन टाइम भी 0 milliseconds है. तो अब मूव ऑन करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि है, एक सेकेंड, अविरल, यस, कोई डाउट्स हैं स्टूडेंट्स के? नहीं, कोई डाउट क्या? या करा दूं एक क्वेश्चन और? हाँ, एक और लास्ट करा दो फिर जनरल. अब जो हम क्वेश्चन करने वाले हैं ना, वो बहुत अच्छा क्वेश्चन है इम्प्लीमेंटेशन का. तो वो क्वेश्चन है, एक सेकंड, तो वो क्वेश्चन है कि एक नंबर हैप्पी तभी होगा. देखो इस क्वेश्चन में ना, एक तो एक कॉन्सेप्ट यूज होगा मैप का, और दूसरा मैप्स मैंने एसटीएल में नहीं कराए हैं, लेकिन जैसे जैसे यूज होता जाएगा ना तो हम करते जाएंगे. तो सबसे पहले मैं मैप्स का एसटीएल ही करा देता हूँ आपको, और फिर ये क्वेश्चन करा दूंगी, उसके बाद क्लास को ओवर कर देंगे. तो मैप्स के एसटीएल में बेसिकली, एक सेकेंड, इसी में बता दूंगी मैं, ठीक है. तो हम लोग एक काम करते हैं, देखो इसमें क्वेश्चन को रीड करो सबसे पहले, कि एक नंबर है जो 1 से एंड हो रहे हैं वो तो हैप्पी है, और जो 1 से एंड नहीं हो रहे, जो 1 से एंड नहीं हो रहे, मतलब आपको करना क्या, एक नंबर लेना है उसके डिजिट्स के स्क्वायर, डिजिट्स का स्क्वायर करना है और फिर सम कर देना है. सम करने पर जो नंबर आएगा उसको फिर से उस पर वही ऑपरेशन करनी है, और ऐसे तब तक करना है जब तक आपको 1 ना मिल जाए. दो केसेस बन सकते हैं, या तो आपको 1 मिल जाएगा या तो आपको 1 नहीं मिलेगा.
वन जब मिल जाएगा तो ठीक है, लेकिन अगर वन नहीं मिलेगा ना तो एक चीज सोचने वाली है कि वो नंबर है ना रिपीट जरूर से जरूर से जरूर करेगा दोबारा से, तभी वो एंड लूप कर रहा है। ऐसा नहीं हो सकता कि इनफाइनाइट नंबर्स इंटरमैक्स तक नंबर्स बन रहे, ऐसा नहीं हो सकता है। ठीक है, तो दी लास्ट वाली चीज एक बार प्लीज दोबारा बताना। यही इसी क्वेश्चन की? हाँ जी, मतलब तेरा कहने का मतलब सिर्फ इतना सा है कि ऐसा नहीं हो सकता कि मतलब दो केसेस बनेंगे, या तो एक नंबर जो है वो वन से एंड हो जाएगा, अगर वो वन से एंड नहीं होगा तो वो लूप करेगा एंडलेसली साइकिल में। इसका मतलब ये होगा कि कभी ना कभी वो रिपीट जरूर करेगा, मतलब अगर एक मतलब एक नंबर है टू, तो टू एंड में जाकर दोबारा से जरूर आएगा और फिर से वही चीज रिपीट होनी स्टार्ट हो जाएगी। मतलब जैसे देखो, जैसे इसमें टू टू से बनेगा फोर, फोर से बनेगा सिक्सटीन, सिक्सटीन से बनेगा सिक्स का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर 37। तो ऐसा करते करते इसमें देखो ये सेकेंड वाला टेस्ट केस है ना, इसके एग्जाम्पल है, और इसमें एक ऐसा केस जरूर आएगा जब एक ऐसा केस जरूर आएगा जब एंड में जाकर यहाँ पर टू फिर से आएगा, मतलब कुछ आइटरेशंस के बाद जाके टू फिर से आ जाएगा और फिर से ये साइकिल जो है वो रिपीट हो जाएगी। मतलब टू यहाँ पर नहीं ना, फिर से टू आ जाएगा और ये साइकिल फिर से रिपीट हो जाएगा, तो ये साइकिल बनेगी। तो ये चीज नोटिस करने वाली है इस क्वेश्चन में, अगर आपने ये चीज नोटिस कर ली तो हो गया क्वेश्चन। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे कि या तो हमें वन मिल जाए या फिर जो दूसरा नंबर है, मतलब कि करते हैं एक बार क्वेश्चन को, या तो हमें वन मिल जाए या फिर हम एक मैप बनाएंगे, मैप में हर एक नंबर का काउंट शुरू करेंगे, तो अगर वो काउंट वन से ज्यादा हो गया तो हम लोग उसको रिटर्न कर देंगे, हम फॉल्स रिटर्न कर देंगे। ठीक है, तो सबसे पहले एक मिनट, हमें एक नंबर दिया हुआ है एन, अब हमको बताना है कि अब हमको ये बताना है कि ये नंबर हैप्पी है या नहीं है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक इसके डिजिट्स के स्क्वायर का सम करना है, तो सबसे पहले उसका फंक्शन बनाते हैं, सम स्क्वायर करके नंबर कर देती हूँ, और इसमें आ जाएगा एक नंबर रिसीव करेगा ये, int answer equal to 0 while n not equal to 0 so answer, सबसे पहले digit लेते हैं, digit equal to n mod 10, answer plus d into d, तो ये कर देगा डिजिट्स के सारे डिजिट्स का स्क्वायर का सम, एंड डिवाइड बाय इक्वल टू 10, एंड आफ्टर दैट व्हाट आई विल डू इज रिटर्न आंसर। ठीक है, अब मैं क्या करती हूँ, एक मैप बनाती हूँ इंट कॉमा इंट का एम। ठीक है, अब मैं करती हूँ व्हाइल, अब मैं क्या करूंगी, इफ, अब मैं एक चीज चेक करती हूँ कि सबसे पहले तो मेरे पास जो नंबर दिया हुआ है वो आ चुका है, तो मैं उसको डालती हूँ m ऑफ n प्लस इक्वल टू 1, मतलब मैंने इस नंबर को मैप में डाल दिया। देखो मैप क्या होता है, मैप को ना मैंने तो ऐसे समझा हुआ है कि जैसे हमारे जो इंडेक्स होते हैं वो क्वांटिटीज होते हैं ना, मैप के अंदर हम किसी भी चीज को इंडेक्स बना के उसके अंदर वैल्यू डाल सकते हैं। ठीक है, अगर STL से समझना है तो वो तुम इसी तरह से समझो, जैसे देखो एरे के अंदर हम लोग क्या करते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर इंडेक्स लिखते हैं, तो यहाँ पर मैंने इंडेक्स की जगह पर लिखा है n, मतलब n एक इंडेक्स बन जाएगा, सपोज 19 है तो 19 एक इंडेक्स बन जाएगा जिसकी वैल्यू हो जाएगी इनिशियली 0 होगी और वो 0 से बढ़ के 1 हो जाएगी। तो ये चीज कर गया मैंने। ठीक है, अब मैं इसको यहाँ से हटा देती हूँ और अब मैं क्वेश्चन करती हूँ आगे। अब वाइल लूप में चले तो
int x equal to sum sq sum square of n. ठीक है, तो ये कर दिया. अब m of n plus plus, मतलब कि अब मैंने क्या करा कि अब प्लस प्लस या प्लस इक्वल टू वन बात एक ही होती है, और यहाँ पर आ जाएगा m of x. m of x के अंदर मैंने कर दिया प्लस इक्वल टू वन, मतलब कि x भी आ चुका है, मतलब वैल्यू ये चीज इंडिकेट कर रही है कि कितनी बार आ चुकी है. तो ठीक है, अब अगर x इक्वल टू इक्वल टू वन है तो मैं सीधा रिटर्न कर दूंगी ट्रू, और अगर अगर x वन नहीं है तो अगर मेरा m ऑफ x ग्रेटर देन वन हो गया, मतलब वो एक से ज्यादा बार आ रही है, तो मैं एक सेकंड में रिटर्न में n लगाना भूल गई, रिटर्न कर दूंगी फॉल्स. अदरवाइज मैं क्या करूंगी, n इक्वल टू n के अंदर मैं रख दूंगी x ताकि ये लूप फिर से चलता रहे. ठीक है, ओके. तो ये हो गया रिटर्न ट्रू के स्टेटमेंट, हो गया रिटर्न फॉल्स के स्टेटमेंट, हो गया n इक्वल टू x हो गया. अब देखो एक चीज नोटिस करो कि अगर n की वैल्यू 1 होगी तो 1 के सम का 1 के सम स्क्वायर भी 1 ही होगा, तो यहाँ पर भी आ जाएगा, यहाँ पर भी आ जाएगा. तो उसको मैं एक बार करेक्ट कर देती हूँ, n इक्वल टू इक्वल टू 1, रिटर्न 1. ये 1 के डिजिट का स्क्वायर तो 1 ही होता है ना, इसीलिए मैंने ऐसा. तो ये ट्रू आ गया, अब सबमिट कर देते हैं. देखो सही है, हो गया. ओके, दिस क्वेश्चन का ड्राई रन करके दिखा दोगे एक बार? हाँ बिल्कुल, एक बार फिर से एक्सप्लेन भी कर. ठीक है, ओके. देखो जैसे हम लोग इस क्वेश्चन में चलते हैं तो सबसे पहले n इक्वल टू 19 पे देखते हैं कि ट्रू क्यों आ रहा है, क्योंकि देखो 19 पर देखते हैं कि ट्रू क्यों आ रहा है. तो देखो एक सेकेंड, ये सम स्क्वायर वाला तो मैं हटा देती हूँ यहाँ से, सिर्फ बूल इज हैप्पी वाला रख लेती हूँ. हाँ ठीक है, तो मतलब सम स्क्वायर फंक्शन कॉल करने पर हमें डिजिट का सम मिल रहा है. ठीक है, तो मैं क्या करूंगी, m ऑफ 9, मतलब 19 एक बार आ गया, 19 की जगह वैल्यू 19 इंडेक्स बन जाएगा और उस पर वैल्यू आ जाएगी एक सेकेंड 1. नेक्स्ट 19 के बाद, अब देखो वाइल ट्रू वाइल लूप में आए, 19 के डिजिट का स्क्वायर का सम किया तो हमें आया 82, तो 82 को भी डाल देंगे हम इसमें. ठीक है, अब हम फिर से जाएंगे तो हमारे पास आएगा 68, तो 68 को भी डाल देंगे इसमें तो 1 आ जाएगा. अब फिर से करेंगे तो आएगा 100 को भी डाल देंगे इसमें, फिर से आएगा 1 को भी डाल देंगे इसमें, बट हमारे पास x की वैल्यूज सम डिजिट्स ऑफ सम ऑफ स्क्वायर ऑफ डिजिट्स का सम 1 आ गया है, तो हम यहीं से रिटर्न ट्रू कर जाएंगे, इसलिए इस केस में जो आंसर है वो हमारा ट्रू आ रहा है. देखो प्लस प्लस कर रहे हैं ना m ऑफ x, तो ये मतलब ये जो m ऑफ n प्लस इक्वल टू 1 से 19 की जगह 1 ऐड हुआ, और ये जो बाकी सब है ये m ऑफ x प्लस प्लस से हुआ है. ठीक है, अब ये देखते हैं कि फॉल्स वाले केस में कैसे चलेगा, तो 2 के केस में ही चेक करते हैं. देखो सबसे पहले थोड़ा सा लंबा चल जाएगा, 2 मिनट लगेंगे, पर करते हैं. देखो 2, 2 से 4, 4 से 16, 16 से 6 इज 36 प्लस 1 37, 49 प्लस 9 58, 64 प्लस, बेसिकली हमारा आंसर इसमें आंसर आ जाएगा 64 प्लस 25 is 89. अब क्या रहता है, जितने हम लेते जा रहे हैं ना सारे इंडेक्सेस बनते जा रहे हैं यहाँ से ये, और हर एक पे वैल्यू 1 बनाती जा रही है. अब इसका करते हैं, 25 प्लस 1 29, 26 प्लस 16 इट विल बिकम 42, 16 प्लस 4 20. देखो अब देखना
टू का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर दैट विल बी फोर. तो देखो ये आ गया फिर से. अब दोबारा करो तुम. फोर का स्क्वायर 16, 16 का स्क्वायर 37. वैसे हम यहाँ पर जाएंगे ही नहीं, जैसे हम इसमें इंक्रीमेंट करेंगे ना तो जो हमारी वैल्यू है वो हो जाएगी टू. दैट विल दैट इज एम ऑफ एक्स विल बिकम ग्रेटर देन वन. मैं वही बोल रही थी ना साइकिल रिपीट होनी शुरू हो जाएगी, तो ये वही हो रहा है अभी. तो एनी तो फिर यहीं से रिटर्न फॉल्स हो जाएगा. ठीक है, तो आ गया समझ में वाला क्वेश्चन सबको? ओके yes. और कोई डाउट जो आज के क्वेश्चन हमने डिस्कस करे हैं उनमें? हेलो नहीं है किसी को? ठीक है, तो फिर एंड करते एंड कर देते. ओके, थैंक यू फॉर कमिंग एंड बाय.